आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ DJI Mini 4 के जो मैंने ड्रोन लिया है उसका थोड़ा सा आपको मैंने दिखाई कि अनबॉक्सिंग कैसे करते हैं, कैसे क्या कौन सी आइटम है इसमें, तो वो चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उसके बाद मैं फ्लाइंग करने वाला भी हूँ और आप देख सकते हो ये कैरी बैग स्पेशल DJI वालों ने ही दिया है। तो ये है हमारा DJI का एयरक्राफ्ट। इसकी रेंज आपको बता देना चाहता हूँ, लगभग इसमें जो बताते हैं कि 10 किलोमीटर जाता है, पर ये सिर्फ 5 किलोमीटर ही दूर जाता है। मैंने तो शायद 1 किलोमीटर तक ही इसको दूर भेजा है। अभी मैंने अभी 2-3 बार ही फ्लाइट करवाई है इसकी। और ये इसका कॉम्बो है, बैटरी कॉम्बो 3-in-1। और ये है इसका RC पोर्ट जो कि मोबाइल के साथ कनेक्ट करके उसको फ्लाइंग करते हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है। और इसमें जो हमारे को मिले हैं प्रोफाइलर मिला हुआ है और कुछ वायर मिली हुई है, जैसे कोई अदर फ़ोन है जैसे उसके साथ कनेक्ट करने के लिए। चलो आपको दिखाते हैं थोड़ी देर में DJI Mini 4 के